ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ, विंटर की क्रीम। विंटर आ रही है ना, विंटर आ रही है ना, तो मैं अपने पाले पाले से मिट्टू के लिए क्रीम लाई हूँ। लोशन की जरूरत पड़ती है, पाँव फट जाते हैं, क्रैक आ जाता है ना। ये एक्साइटेड, माय पैरट इज एक्साइटेड। वाह, अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। ओपन करूँ, ओके मैं ओपन कर देती हूँ। ला ला ला, वाओ लुक, खाना नहीं है, इसको खाना नहीं है, डू नॉट ईट। स्मेल इट, नाइस, apply it in your face. Yummy, yummy smell, but you cannot eat. Take it, it's yours. विंटर गिफ्ट, ये मेरे पैरट का विंटर गिफ्ट है। अच्छा है, हैप्पी, कितना हैप्पी है मेरा बच्चा। ओए ओए, बहुत ही हैप्पी है। अच्छे से एंजॉय करो, अच्छे से एंजॉय करो। तुम तो प्ले करने लगे, मुझे पता है तुम इसका रैपर हटा दोगे। ओए ओए ओए, मेरा मिट्टू कितना क्यूट है, कितना क्यूट है। बट मैं चैलेंज करती हूँ, ये तुम नहीं ओपन कर पाओगे, ये तुमसे ओपन नहीं होगा। ओपन करके दिखा, कैन यू ओपन इट? यू कांट ओपन। गिव अप कर दिया, पेरेंट्स ने गिव अप कर दिया। गिव अप, मुझे दे दो, मैं ओपन करके देती हूँ। गिव मी। ओके, मेक साउंड, ओके, मैं खोल दूँ। ओह बहुत जल्दी है, बहुत हरी, इट्स सो हरी। ओके, आई ओपन फॉर यू, लेट मी हैंडल कैमरा। आई शो द व्यूअर्स की देखो कितना एक्साइटेड है मेरा मिट्टू, कितना एक्साइटेड है। ओए, देख लो, ओपन कर दिया। अब क्या लगता है, कैप पसंद आ गई है, ये आपके सर पे रख दूँ। वाओ, कीप इट ऑन योर हेड। वाओ, हेड पे नहीं रखूँ, ठीक है, इस पर रख देती हूँ वापस। You like it? You love it? Yay! You love your gift? Yay! Clap करो, happy. Dance करके दिखाओ, dance. Yay! My parrot is happy. Very happy. कहाँ जा रहे? यहाँ रख दूँ? ये मेरे पैरट का ड्रेसिंग टेबल है, ठीक है, बट इसमें तो मिरर ही नहीं है। कोई बात नहीं।